वेलकम एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। मैं कृष्णपाल, उदयपुर राजस्थान से, उदयपुर राजस्थान सॉफ्टमोर ब्रांच ऑनर। आज हम डिस्कस करेंगे हमारे स्टूडेंट पटेल शुभम, जो कि मेडिकल यूनिवर्सिटी यूक्रेन में फोर्थ ईयर के स्टूडेंट्स हैं। वो उनका सारा एक्सपीरियंस और सारी चीजें शेयर करेंगे हमारे साथ में कि किस तरीके से उनका स्टडी है, किस तरीके से उनका एक्सपीरियंस रहा है, लिविंग एक्सपीरियंस हो गया, या जो भी टोटल उनका फोर ईयर का जो उनका मेडिकल स्टडी को लेकर एक्सपीरियंस है, और किस तरीके से उनका एक्सपीरियंस रहा सॉफ्टमो एजुकेशन ग्रुप के साथ में। तो ये सारा आज डिस्कस करते हैं। या शुभम, सो फर्स्ट कॉन्ग्रेचुलेशंस, यू आर डूइंग द स्टडीज ऑफ मेडिसिन इन यूक्रेन, एंड एज अ पार्ट ऑफ मी समथिंग आई एम एक्सप्लेनिंग अबाउट मी। सो आई एम क्रिश्चियन एंड आई एम पार्ट ऑफ सॉफ्टमो एजुकेशन ग्रुप। नाउ वी आर लोकेटेड इन उदयपुर। So basically, I'm looking forward the students process of the MBBS in location in Udaipur and Rajasthan. So that is my brief introduction. Tell us about yourself. Thank you for the greetings and hello. My name is Shubham Patel. I am from Gujarat and I am studying in Lviv National Medical University. I am currently in fourth year of the university. Now from September it will start fifth year. Okay, that's great. Shubham, kuch feedbacks aur kuch questions main puchna chahunga aapse. So first I want to ask you why you choose the specific destination for your MBBS study in Ukraine, and why you choose the Lviv University. So kindly tell us about something about this. Yeah, after completing my 12th, I wanted to study medicine, as my father is also a doctor and I also wanted to become a doctor. So I choose medicine abroad because it is less expensive and it is affordable, because in India it starts at 90 lakhs and above. And for this regards, we consulted Rahul sir's agency. And first of all, they suggested Ukraine. So we thought let's go with Ukraine. And we have got, I have remember I have taken the admission in Ivano-Frankivsk National Medical University, and Rahul sir, me and my brother, we three went by flight with there. And when we reached there, it was commotion. There was the university was fully filled and there was no place for new admissions. Then Rahul sir discuss and make us understand everything, that there is another university nearby city, and he took us there and do all the paperwork and everything with, and he talked with our parents and make them understand that it is also a nice reputable university, and we got the admission over there. Yeah, so Shubham, how did your journey from India to Ukraine, for everything from for your arrivals, from your departure, every assistance from which you get? Hamari journey jab India se thi to wo sab paperwork already hum log pehle 2 months late the hamare admission ki wajah se. To jaise ki yahan main Gujarat se rehta hu, to main Gujarat se ek city se direct train leke hum log Delhi gaye. Main hum 3 jan jo the hamare sath, main sir aur mera bhai, aur train mein gaye Delhi. Wahan pe fir humne ek होटल में स्टे किया था एक दिन के लिए, क्योंकि हमारी फ्लाइट्स वहाँ पे फ्लाइट ज्यादा नहीं थी, डायरेक्ट फ्लाइट्स जो दिल्ली टू की, क्योंकि आप पहले इतने ज्यादा लोग जाते नहीं थे स्टूडेंट. फिर हम लोग ने एक फ्लाइट बुक की, फिर हम लोग वहां से गए उसी फ्लाइट में. फिर फ्लाइट में काफी सही खाना वाना भी दिया था हमको. फिर कीव में पहुंच के, जैसे कि हम पहुंचे वहां का टेम्परेचर इतना लो था कि हम लोग पहले से इतना प्रिपेयर नहीं थे कि हम लेके जाइए जैकेट्स एंड थर्मल वेयर. तो हम लोग गए, पर लकीली वहाँ पे राहुल सर के पहले से कैब बुक करके रखी थी हमारे लिए फ्रॉम कीव टू इवानो के लिए. तो हम लोग वहाँ पे डायरेक्ट कैब में बैठ गए थे जल्दी से, तो इतने ज्यादा हमको डिफिकल्टी नहीं आई थी. फिर वहां से हम लोग ने 6 आवर्स का ट्रैवल किया था, 6 या 7 आवर्स का ट्रैवल किया था हमने इवानो तक का. और बीच में हम लोग ने रेस्ट के लिए वहाँ पे पेट्रोल पंप्स के वहाँ पे कॉफी शॉप्स अंदर रहती है, तो हम लोग ने वहाँ पे थोड़ा रेस्ट किया था, कॉफी वॉफी पी थी. फिर बाद में हम लोग ने वापस जर्नी कंटिन्यू की थी. अच्छा, टोटल कितने दिन आपके साथ में पूरा असिस्टेंस रहा था, मतलब यहाँ से सर कितने दिन आपके साथ थे?
सर हमारे साथ जब तक हमारा लीविव, जैसे कि मैंने बोला कि इवानो में हमारा फुल हो गया था, तो लीविव के जब तक एडमिशन नहीं हुआ उधर तक रहे। फिर उन्होंने आसपास की चीजें दिखाई, एटीएम्स दिखाए कहाँ से आप विड्रॉ कर सकते हो, फिर बैंक्स दिखाए, फिर पास की लोकल शॉप्स दिखाई कहाँ से आप बाय कर सकते हो इंग्रेडिएंट्स और वो सब। अच्छा, पूरे ऑलमोस्ट पूरा टाइम थे सर। ठीक है। और जब आप दिल्ली से, दिल्ली में वन नाइट पहले जब आप आए थे, तो वो जो होटल्स वगैरह थी वो पहले से ही प्री बुक थी? हाँ सर ने पहले से सब बुक करके रखा था, हमको तो फ्लाइट्स की टिकट्स भी देखनी नहीं पड़ी थी, सर ने पहले से सब बुक करके रखा। दूसरा मैं ये पूछना चाहूंगा शुभम की, जो फूड्स की जो फैसिलिटीज है हॉस्टल्स में वो कैसी है? मतलब बच्चे अगर खुद से भी अगर फूड ओन मतलब कुक करना चाहें उसमें, और बाहर से जाके परचेज करना चाहें बच्चे, तो उसके बारे में, और हॉस्टल में जो फूड्स मिलते हैं उसके बारे में? जैसे कि यूनिवर्सिटी सब बच्चों को पहले हॉस्टल प्रोवाइड कर ही देती है, यूनिवर्सिटी के पास अप्रोक्सीमेटली यूनिवर्सिटी के पास 3 है और अगर दूर की देखे जाए तो 1-2 है। तो हमारा पहले हॉस्टल 8 में हुआ जो थोड़ा ही दूर है, पर इतना दूर नहीं है। हॉस्टल्स काफी अच्छे थे, उनका फ्लोरिंग वोरिंग भी सही था, रूम्स भी काफी अच्छे से मेंटेन किए हुए थे क्योंकि बिल्डिंग्स वहाँ पे पुरानी है, सोवियत टाइम्स की वजह टाइम्स की है, और वहाँ पे काफी लोकल रेसिडेंट्स भी रहते थे जो यूक्रेन में रहते थे, वो उनके लिए किचन विचन प्रोवाइड किया हुआ था, तो हम लोग जब चाहे हमारा फूड प्रिपेयर कर सकते थे। और बाहर में भी पास में लोकल मेट्रो स्टोर था, तो वहाँ पे सब इंग्रेडिएंट्स मिल जाते थे, ड्राई हार्ड हार्ड स्पाइसेस एंड वो सब वेजिटेबल्स एंड एवरीथिंग। वो जो जैसे बाहर से जो फूड्स, अगर कोई स्टूडेंट्स चाहे कि मैं बाहर से फूड बाय करके और ओन कुकिंग करूं, तो दे आर मतलब फूड्स दे एक्सपेंसिव और लाइक कॉस्टली और व्हाट? नहीं नहीं इतना एक्सपेंसिव नहीं है, बस थोड़ा ही है क्योंकि करेंसी रेशियो आ जाता है इंडिया और यूक्रेन के करेंसी का, तो इतना मेजर डिफरेंस नहीं है। और हॉस्टल से यूनिवर्सिटी का डिस्टेंस कितना हो सकता है? जो मैंने बोला यूनिवर्सिटी के पास वाली हॉस्टल से जो फुल हो जाती है ऑलमोस्ट, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं, वो तो सिर्फ वॉकिंग डिस्टेंस है। बट जो हम हॉस्टल एट करके थे वो हमारी थी, मैं वहाँ पे 2 साल तक रहा पहले, वहाँ वो थोड़ा दूर है, पर उसमें भी आप बस से जा सकते हो, उसका वो भी चीप है, फेयर चीप है उसका। सो 2 साल आपने हॉस्टल्स में स्टे किया, तो आप गवर्नमेंट हॉस्टल्स में भी रहे और प्राइवेट हॉस्टल्स में भी रहे? तो फर्स्ट 2 साल मैंने मेडिसिन के मेडिकल यूनिवर्सिटी के मैंने हॉस्टल में रहे, क्योंकि फर्स्ट ईयर तो वो डायरेक्ट ही प्रोवाइड करते हैं यूनिवर्सिटी वाले, तो हम चेंज नहीं कर सकते क्योंकि हमने ऑलरेडी पे कर दिया होता है। तो सेकेंड ईयर भी हमने किया, फिर थर्ड ईयर में थोड़ी तकलीफ होने लगी, तो हम अपने फ्रेंड्स ने सोचा मिलके एक प्राइवेट अपार्टमेंट ले लेते, ऐसे हम लोग प्राइवेट अपार्टमेंट लिया, फिर हम लोग शेयर कर रहे थे थर्ड ईयर में। अच्छा। और वो यूनिवर्सिटी से पास है। तो ये प्राइवेट अपार्टमेंट्स अगर कोई स्टूडेंट्स लेते हैं तो वो कॉस्ट जो होता है एकोमोडेशन कॉस्ट, वो हॉस्टल और उसका सिमिलर ही रहता है या उसमें कुछ डिफरेंस रहता है? इतना ज्यादा डिफरेंस नहीं होता, बस थोड़ा ज्यादा होता है, और अपार्टमेंट्स में थोड़ी फैसिलिटी ज्यादा मिलती है अपने को और कन्वीनियंस पास में होता है। तो दूसरा मैं पूछूंगा, कितने इंडियन स्टूडेंट्स अभी आपके साथ में कितने पढ़ रहे हैं और कितने इंडियन स्टूडेंट्स पढ़ के निकल चुके हैं? अभी जब हमारी बैच आई थी 2017 में तो आई थिंक 80-90 थे, पर उसके बाद ज्यादा आने लगे क्योंकि ज्यादा वो पॉपुलैरिटी बढ़ने लगी, तो आई गेस 150-200 आते होंगे, मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं। शुभम ये पूछ रहा था कि आफ्टर थर्ड ईयर के बाद में क्रॉप का एग्जामिनेशन होता है और आप अभी फोर्थ ईयर में हैं, तो पूरा आपका क्रॉप का क्या एक्सपीरियंस रहा, आप कुछ बताएंगे स्टूडेंट्स को? एक जैसे कि यूक्रेन में एग्जाम होती है क्रॉक, वो हर थर्ड ईयर के बाद हर एक स्टूडेंट्स को पूरे यूक्रेन में देनी पड़ती है क्योंकि वो फोर्थ ईयर में जा सके, अगर आपने वो क्लियर नहीं की तो आपको थर्ड ईयर वापस रिपीट करना पड़ेगा, तो इसका प्रेशर पहले से बच्चों को दे दिया जाता है लाइक फ्रॉम द स्टार्टिंग इसके लिए। पर अगर आप प्रीवियस ईयर के पेपर और यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है क्रॉक की बुक, आप वो कर लो, रीड कर लो और रिपीटेशन करते जाओ और याद कर लो, तो इतना ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है। अच्छा, मतलब इजी से अपन क्रॉक को दे सकते हैं कोई? हाँ, अगर आप प्रिपेयर करोगे सही से तो आप इजीली कर सकते हो। और आर यू आल्सो प्लानिंग फॉर द एफएमसीजी एग्जाम्स? या वी आई हैव टू प्लान बिकॉज़ आई हैव टू प्रैक्टिस इन इंडिया एंड एवरीवन हैज टू कंपलसरी गिव फॉर प्रैक्टिसिंग इन इंडिया, बट राइट फ्रॉम नाउ ऑन आई विल स्टार्ट बिकॉज़ टिल 3 इयर्स देयर इज ओनली प्री क्लिनिकल classes, so it is very, the schedule is very tight. Shubham, one more question I want to ask. You are now in the fourth year in Ukraine.
एंड सो व्हाट इज द पॉजिटिव थिंग यू ऑब्जर्व इन फ्रॉम यूक्रेन टू स्टडी इन एमबीबीएस? फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप जैसे देखा जाए इंडिया के कंपैरेटिवली तो काफी चीप है, फिर क्वालिटी ऑफ स्टडी इज ऑल्सो रियली गुड, यहाँ पे सब कुछ एक्सप्लेन करते सही से, टीचर्स भी इंग्लिश जानते हैं तो एकदम सही से इंटरेक्ट कर सकते हैं हमारे साथ। फिर फोर्थ ईयर और उसके बाद प्री क्लिनिकल ट्रायल उसमें होता है, तो हमको डिफरेंट डिपार्टमेंट में जाना होता है, वहाँ पे प्रैक्टिकल नॉलेज देखने को मिलता है। एक और चीज पूछूंगा, आपका लोकल जो एक्सपोजर रहा यूक्रेन को लेके, वहाँ का कल्चर हो गया, वहाँ के लोकल पीपल्स हो गए, सो दे हेल्पफुल, और किस तरीके से आपका लोकल रहा इन चार साल में? कल्चर और यूक्रेन का कल्चर तो काफी अच्छा है, बस फेस्टिवल्स थोड़े कम है इंडिया के कंपैरेटिवली, तो हॉलीडेज ज्यादा नहीं मिलती। लोग काफी हेल्पफुल है और लॉयल है, अगर आप कोई भी शॉप में जाओ नए हो तो वो भी हेल्प करते हैं सामने से कि हाँ ये बच्चा नया है तो ये भी है, इनको ये चीजें नहीं पता तो आप थोड़ा ट्रांसलेट करके दिखा दो गूगल का तो वो समझ जाते। अच्छा, और कोई लैंग्वेज मतलब प्रॉब्लम्स आपने फेस किए आपके एजुकेशन को लेके या दूसरे तरीके से? नहीं, एजुकेशन को लेके तो नहीं, क्योंकि सब टीचर्स को और प्रोफेसर्स को इंग्लिश आती है और जो बुक्स भी यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करती है वो इंग्लिश में होती है। बाहर अगर जाओ तो आपको बस थोड़ी पढ़ती है, बेसिक चीजें आपको आ जाती है तो इतना नहीं होता कुछ। एक चीज और पूछ रहा था कि ये जो फीस जो अपन सबमिट करते हैं तो वो डायरेक्ट यूनिवर्सिटी के अकाउंट में ही होती है, तो उसमें आपका क्या एक्सपीरियंस रहा? वो काफी सही था क्योंकि हम लोग को बीच में कोई ब्रोकर वोकर को नहीं देना होता, डायरेक्ट यूनिवर्सिटी का बैंक अकाउंट होता है उसी में डायरेक्ट हम ट्रांसफर करते हैं, फिर वहां से यूनिवर्सिटी की एक ऑफिस है बिल्डिंग के अंदर, वो भी अपने को जाके दिखाना पड़ता है रिसिप्ट, तो वो लोग भी कंफर्म कर ले कि हाँ इन लोग ने कर दिया, तो ऐसा हमको रीअश्योरेंस मिल जाता है। शुभम, इस द लास्ट क्वेश्चन, व्हाट इज योर ओवरऑल एक्सपीरियंस अबाउट द ऑप्थाल्मो फॉर योर कॉलेज सिलेक्शन, फॉर योर काउंसलिंग, योर वीजा असिस्टेंस, योर डॉक्यूमेंटेशन, योर असिस्टेंस हियर इन इंडिया, इन यूक्रेन, ऑल द एक्सपीरियंस अबाउट द ऑप्थाल्मो? हमारा एक्सपीरियंस तो सॉफ्टवेयर के साथ एकदम सही था, जैसे कि हमने बताया कि जैसे हम लोग वहाँ पे गए तो कैसी प्रॉब्लम हो गई थी, पर स्टार्टिंग में जैसे हमने सॉफ्टवेयर में गए हम लोग कंसल्टेंसी के लिए, मेरा 12th खत्म होने के बाद कि मुझे एमबीबीएस करना है, तो मैं और मेरे भाई ऐसे गूगल पर से कॉन्टेक्ट निकाला तो राहुल सर के पास गए, उन्होंने एकदम सही तरीके से एक्सप्लेन किया कितना बजट होगा वो बोला, फिर वीजा के लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, फिर फ्लाइट्स कहाँ से कौन सी सिटीज में यूनिवर्सिटी एमसीआई अप्रूव्ड है ये सब बताया, मेरा तो काफी सही था एक्सपीरियंस। एक चीज और, जैसे आप अभी लिविव में पढ़ रहे हैं तो काफी स्टूडेंट्स ऐसे भी होंगे जो दूसरी जगह से आए हैं, तो उसमें कुछ ऐसा डिफरेंस आपने उनमें और आपने देखा हो सर्वी जो असिस्टेंस और सर्विस को लेकर? काफी स्टूडेंट्स और एजेंट्स ऐसे होते कि बच्चों का एडमिशन करा दे बाद में डायरेक्ट निकल जाते क्योंकि वो बल्क में कराते और तो क्वालिटी नहीं मिलती आप, और उन लोग बस ऐसे एक स्टूडेंट्स के साथ ऐसा वो भी हुआ था कि उनको मैथ्स का बोला गया था फिर मैथ्स प्रोवाइड नहीं किया गया था, तो ऐसे काफी सारी चीजें होती है जो हमारे साथ नहीं। शुभम, व्हाट इज योर फाइनल मैसेज फॉर अपकमिंग स्टूडेंट्स टू इन यूक्रेन फॉर एमबीबीएस? माय फाइनल मैसेज वुड बी लाइक इफ यू हैव डेडिकेशन एंड इफ यू वांट टू स्टडी इन गुड क्वालिटी ऑफ एमबीबीएस देन कम टू यूक्रेन। थैंक यू शुभम। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं, जिससे आपको और भी यूजफुल वीडियोस मिलती रहेगी। और कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चंस है तो आप नीचे दिए गए हमारे कॉन्टेक्ट डिटेल्स पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, या फिर मेल कर सकते हैं, या फिर कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, आज का दिन शुभ रहे, धन्यवाद।